हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपाण स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं सोशल साइंस यानी सामाजिक विज्ञान, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस पर हम हर एक विषय पे जो है विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और हर एक पहलू पे प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। फ्रेंच रेवोल्यूशन इन द 18th सेंचुरी द फ्रेंच सोसाइटी वॉज स्टिल फेडरल इन अ करेक्टर विद द मोनार्च इज एक्सरसाइजिंग ऑफ कंप्लीट अथॉरिटी। It was divided into three classes or state. The first state of clerics or church and second state of nobility enjoy all the luxury and many privileges over to religions and the governments of the country. The third state of the commoners such as the peasantry, cities or worker and the middle class were heavier is burdened with the taxes. There is important. The internal condition of France made it on the ideal stage for the revolution to take place. Louis XVI and his wife Mary's astonishing luxury lifestyle had attempted their tension that made of country and a bankrupt. Louis XVI was forced to call a meeting of representatives of three states. There is a clerics, nobility and commoners in a 1789. He want to gain approval of new tax law. The third estate of demanded equality in taxation and obligation of special privilege and enjoyed by the first two estate. It declared itself of national assembly and took over to surveillance power from Europeans. Appears there is a historical French document and Declaration of Right of Man and Citizen was adopted. It was later embodied as the preamble in the French Constitution of 1791, and this was influenced by the USA Declaration of Independence, announcing the equality of all men and sovereignty thereof people and right of liberty and property, security, right to the education, to free speech, to be informed, right of poor, to the public assistance, and ban on the terrorists and slaveries, and recognize of the right of the people. There is a most important on French Revolution here. The French revolutionaries war, there is a Napoleon's war, started from the 1789. And the last time for about 15 years, resulting in the formation of the French Republic. The French Revolution are tore down their medieval structure of Europe and brought a new idea of liberalism and nationalism. The French witnessed a complete change in the government and administration, military, society and also culture. France became a republic under to the Napoleon's and Bonaparte. Napoleon Bonaparte is the most important character on French Revolution. The guiding principle of the French Revolution were liberties and fraternities and equalities. The revolutionaries were inspired by the idea of many Englishmen and thinkers and philosophers such as Voltaire and Montesquieu and the Racine. The American War of Independence and the French Revolution have popularized the feeling of nationalism all over the world. The idea of nationalism from America, France and Britain influenced the Italians. The result was a revolution for the unfettered kingdoms of Italy in 1861. Here show the two symbols of flag here. The flag of France during the French Revolution. This conditions here a flag of France during the French Revolution. After the French Revolution, the flag of American War of Independence. There is a most important flag on your screen. उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है फ्रांसिस क्रांति। देखिए, फ्रांसिस क्रांति काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है और काफ़ी ज़रूरी भी है। तो आपको पता होना चाहिए कि आखिर फ्रांसिस क्रांति हुई क्यों, क्या कारण था। तो मैं साफ कर दूं, यहाँ पर कहते हैं फ्रांस क्रांति काफ़ी महत्वपूर्ण थी। 18वीं सदी में फ्रांसिस समाज अभी भी पूरी तरह से सम्राट के पुनराधिकारों के समानती थी। यानी देखा जाए 18वीं सदी में जो है फ्रांसिस समाज
पूरी तरह से जो थे सम्राट के अधीन थे, और यह तीन वर्गों में विभाजित कर दिया था सम्राटों ने इसको, जो है तीन वर्गों में विभाजित कर दिया था। पहला जो था पादरी, जो कि चर्च था, जिसे पहला स्टेट का नाम दिया गया। कुलीन वर्ग जो था दूसरा स्टेट था, और तीसरे स्टेट में आम लोग, आम किसान और श्रमिक को रखा गया, जो हमेशा ही बोझ से तले रहते थे, बोझ से हमेशा दबे रहते थे, जो कि कहते हैं बहुत ही दयनीय स्थिति था। पहले दो स्टेट विलासता और धर्म कई जैसे अधिकारों और देश के साधन आनंद लेते थे। पहले जो दो स्टेट थे, ठीक है, पहला स्टेट जो था चर्च था, पादरी था, और कुलीन वर्ग था, वो बिल्कुल ही जो है शासन का मजा लेते थे और कहते हैं विलासतापूर्वक जीवन जीते थे और हर चीज़ का आनंद लेते थे। लेकिन तीसरी स्टेट में जो था किसान, आम लोग और शहर के श्रमिक और मध्य वर्ग लोग, उनको जो हमेशा ये तीसरी स्टेट में थे और हमेशा ही ये बोझ से दबे रहते थे। फ्रांस के आंतरिक हालतों ने क्रांति के लिए एक आदर्श मंच बनाया, यानी फ्रांस के आंतरिक हालतों ने क्रांति के लिए एक आदर्श मंच बनाया, और लुईस सोल्बे और उनकी पत्नी के जो कि शैलों के कारण सरकारी खजाना खाली हो गया था। देखा जाए फ्रांस क्रांति ये भी एक कारण था कि लुईस सोल्बे और उनकी पत्नी के जो कि शैली के कारण सरकारी खजाना बिल्कुल ही खाली हो गया था, और राष्ट्र जो दिवालिया हो गई थी, राष्ट्र का दिवालिया निकल गई थी। लुईस के तीनों स्टेट की जो है 1789 में एक बैठक बुलाने के लिए मजबूर किया गया, यानी देखा जाए 1789 में जो है जो दिवाली निकल गई थी, जो खजाना खाली हो गई थी, इसलिए तीनों स्टेट को जो है बैठक बुलाया गया। वो नए कर कानून के लिए मंजूरी हासिल करना चाहता था, लेकिन तीसरे स्टेट के विशेष अधिकार कराधान उन्मूलन में समानता की मांग भी की गई, लेकिन उन्होंने अपने लिए एक जो है राष्ट्रीय असेंबली बनाने की घोषणा की और सारे अधिकार सम्राट ने ले लिया। कहते हैं जब सम्राट ने ले लिया तो सम्राट जो था तानाशाह हो गया। और एक ऐतिहासिक फ्रेंच दस्तावेज और आदमी और नागरिक अधिकार की घोषणा को अपनाया गया, और यह अमरीका स्वतंत्रता की घोषणा से काफ़ी प्रभावित था। सभी पुरुषों की समानता, लोगों का जो है संप्रभुता और स्वतंत्रता के अधिकार, संपत्ति सुरक्षा और सही शिक्षा पर जोर देते हुए मुक्त भाषण को अपनाया। सभी गरीबों को सार्वजनिक सहायता, प्रतिबंध यातना और गुलामी से मुक्ति, अपनी सरकार चुनने की मान्यता और सार्वजनिक कार्यों में रोजगार के सभी नागरिकों को समानता दी गई। देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण थी कि इस घोषणा के द्वारा बहुत चीज़ों को जो है सुधारा गया, जैसे समानता, लोगों की संप्रभुता की बात कही गई इसमें, और स्वतंत्रता के अधिकार और संपत्ति सुरक्षा सही शिक्षा पर जोर देना, इन सभी बातों को जो है इसमें सम्मिलित किया गया। साथ में जो है मुक्त भाषण, यानी किसी तरह का भाषण देने के लिए प्रतिबंधित नहीं होना अपनाया गया, और गरीबों की जो है सार्वजनिक सहायता भी की करने की बात कही गई। जो प्रतिबंध लगे थे उनको भी हटाया गया, जो यातनाएँ दिए जा रहे थे, जो गुलामी से मुक्ति को भी इसमें जो है मेन मुद्दा रखा गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण समानताओं की इसमें बात की गई। लेकिन देखा जाए तो फ्रांसिस क्रांति युद्धों और नेपोलियन के युद्धों से जो 1789 से शुरू हुए और 15 वर्ष तक चले, यानी देखा जाए फ्रांस क्रांति 15 वर्ष तक चला, कहते हैं 15 वर्ष चले, और फ्रांसिस गणराज्य गठन भी किया गया, और 15 वर्ष के अंतराल में फ्रांसिस गणराज्य का गठन भी हुआ। फ्रांसिस क्रांति ने यूरोप के जो मध्ययुगीन संरचनाओं का अंत भी कर दिया, और उदारवाद और राष्ट्रवाद के नए विचारों से फ्रांस में एक पुण्य परिवर्तन देखने को मिला। कहते प्रशासन, सेना, समाज और संस्कृति में भी काफ़ी परिवर्तन हुआ। फ्रांस नेपोलियन और बोनापार्ट के तहत एक स्वतंत्र बन गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था कि फ्रांस जो था नेपोलियन बोनापार्ट के तहत एक स्वतंत्र बन गया, और फ्रांसिस क्रांति एक मार्गदर्शक जो है सिद्धांत स्वतंत्रता, भाईचारा और समानता थे। क्रांतिकारी कई जो है प्रबुद्धता विचार को ब्लेस्टियर और मैनेक्स्टर और रसोई जैसे दार्शनिक के विचारों से काफ़ी प्रेरित था। यानी देखा जाए तो इम्पोर्टेंट बात है यहाँ पर कि क्रांतिकारी कई प्रभुता के विचारों जैसे मलेटेयर, मैनेस्ट्रेक्यू एंड रोसियो के जैसे दर्शकों के विचारों से काफ़ी लोग प्रभावित थे, और इन्होंने फ्रांसिस क्रांति में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान भी दिए।
देखा जाए तो आज़ादी के अमरीकी युद्ध और फ्रांस क्रांति ने दुनिया भर में राष्ट्रवाद को लोकप्रिय बना दिया। यानी आज़ादी के लिए जो अमरीका और फ्रांस की क्रांति हुई वो पूरे राष्ट्र के लिए एक जो लोकप्रिय भावना बना दिया, और अमेरिका से राष्ट्रवाद के विचारों से ने फ्रांस, ब्रिटेन और इटली को भी काफ़ी प्रभावित किया। और इसका परिणाम क्या हुआ, 1861 के इटली एकीकृत राज्य के लिए क्रांति कर दी। तो ये कहते हैं कोई क्रांति से दूसरे देशों के काफ़ी इफेक्ट पड़ता है और उस पर काफ़ी जो है अपने आप को स्वतंत्र करने के लिए प्रेरणा भी देता है, और यही बेखूबी अमेरिकी युद्ध और फ्रांस क्रांति ने करके भी दिखाया। अब यहाँ पर देखिए, फ्रांस क्रांति के दौरान फ्रांस का ध्वज किस प्रकार की थी। जब फ्रांस क्रांति थे उस समय आप देख सकते हो कि एक ब्लू, एक रेड और बीच में वाइट थी, तो इस तरह जो है फ्रांस का ध्वज हुआ करता था। और अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का ध्वज देखिए किस प्रकार होता था, यानी यहाँ पर लिखा भी था अमेरिकन रिवोल्यूशनरी वॉर, और अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का ये ध्वज था। तो ये ध्वज उस समय के प्रतीक बन गए।